हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बोलेंगे महाराष्ट्र स्टेट काउंसिल ऑफ एग्जामिनेशन पुणे का जो गवर्नमेंट सर्टिफिकेट जो टाइपिंग कोर्स बेसिक जो कोर्स है जिसमें आपको 30 वर्ड पर मिनट एंड 40 वर्ड पर मिनट का जो रिज़ल्ट आउट हुआ है वो आप कैसे इंटरनेट से डाउनलोड करें, वो रिज़ल्ट आपको कैसे मिलेगा। तो इस चीज़ के लिए आपको पहले आपको गूगल में जाना पड़ेगा। गूगल में जाइए। गूगल में जाने के बाद आपको cotatus.net SURESTATUS.NET नेट इसमें आप क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ही आपको जो पहला साइट मिलेगा cotatus लेटेस्ट जॉब स्टेटस, इसमें आपको क्लिक कर देना। जब भी आप क्लिक करेंगे देखिए मिल गया ना GCTVC जो रिज़ल्ट है, नहीं तो आपको रिज़ल्ट वाले सेक्शन में मिल जाएगा। तो आप इसमें क्लिक कीजिए। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूरा फुल प्रोसीजर लिखा है, कब आपका एग्ज़ाम हुआ था, कैसे हुआ था, कौन सा आपका बोर्ड है, एग्ज़ाम का नाम क्या है, और ऑफिशियल वेबसाइट भी यहाँ पर लिखा है। वो हम लिंक दे चुके हैं नीचे में। थोड़ा सा नीचे आइए तो यहाँ पे क्या क्या है प्रोसीजर थोड़ा लिखा है, इससे पढ़े नहीं तो आप ऑफिशियल वेबसाइट इधर लिखा है, ये जो क्लिक किया इसमें आप क्लिक कीजिए। इसमें आप जब भी क्लिक करेंगे तो एक वेबसाइट आ जाएगा। तो कैंडिडेट सीट नंबर यहाँ पर क्लिक कीजिए, शो रिज़ल्ट, यहाँ पर आपको तुरंत रिज़ल्ट शो हो जाएगा। इससे बड़ा बढ़िया मेथड है नहीं। तो वीडियो अच्छे लगे तो थोड़ा लाइक कर दीजिए और चैनल को सारा सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।